हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज आपका स्वागत है मेरी नई और ब्रांड वीडियो के अंदर। तो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं 2 नंबर की पेंटिंग। तो सबसे पहले हम हमारी पेंसिल को छील लेते हैं। पेंसिल मैंने छील ली है। अब मैं यहाँ पर 2 मान लेता हूँ। इस तरीके से मैंने 2 मान लिया है। अब करते हैं हमारा नेक्स्ट शुरुआत। आपको इस तरीके से करना है और एक आपको यहाँ से कुछ चोट निकालनी है। हम फिर से अपना शुरुआत करते हैं। तो भाई मैं इस तरीके से कर लिया है, यहाँ तक लेके आपको हूँ। अब नेक्स्ट काम है यहाँ से इस तरीके से लेके आना। करते हैं यहाँ से ऐसे। इस तरीके से कर लिया है। यहाँ पर आ जाएगी हमारी कविता को बिल्कुल तो मानना चाहते हैं। यहाँ पर ऐसे, यहाँ पर से इस तरीके से लकड़ी है। इस तरीके से उनकी टांग उसकी है। तो अब हम इसमें हल्का हल्का ब्लर करेंगे, फिर मिलते हैं। तो मैं आपको थोड़ा सा ब्लर दिखा देता हूँ। इसमें हल्का हल्का सा ब्लर करना है, फिर मिलूँगा आपको। ओके गाइस, मैंने इसमें ब्रश कर लिया है। मैंने आपको बताया था इस तरीके से। आपको एक बार मैं बताना भूल गया, क्योंकि मैंने यहाँ पर टेप ही लगा ली थी ताकि अच्छी तरह से हो। हमारी टेप आराम से काफ़ी अच्छी तरह से आई है। कहीं पर भी तेल नहीं आई। ये होता है टेप का फायदा। मेरे साथ हो गया ऊपर, मेरे साथ होने वाला है, लगता है ऊपर नहीं होगा। अभी तो ये भी टेपी है। पर लगाई हूँ यहाँ से। गाइस, एक फ़ायदा होता है, लोग इसकी जो शैडो वाली नहीं हो पाएंगी खराब। तो गाइस देखो कितने अच्छी लग रही है पेंटिंग। इसके लिए एक लाइक कर दो, शेयर कर दो। चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लो। इस पेंटिंग में इतना ही था, कुछ बड़ी नहीं थी। तो पेंटिंग गाइस आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ इसके लिए लाइक कर दो, शेयर करो और कमेंट में जाकर ज़रूर से बताना कि अभी तक ये पेंटिंग किसने बना ली और किसने नहीं बनाई और कैसी लगी। इसके लिए लाइक भी करवाना ज़रूर से और शेयर करना। और अभी तक मेरी पिछली पेंटिंग्स नहीं देखी है वो पिछली पेंटिंग्स देखे। जब तक के लिए गुड बाय।